कामयाब ऑपरेशन कर लिया है और ये है कि बिल्ला को जो है ना सेफ एंड साउंड उसको इवैक्यूएट कर दिया गया है और हमने जो है ना वो मालिक जो है ना फहद बशीर सुलेमानी के हवाले कर दिया है और इसके बाद जो है ना इन्होंने बिल्ले को आज़ाद कर दिया है।